सो चलिए आज अनबॉक्स करते हैं शॉप्सी का पार्सल। सो ये मैंने नेल टिप गाइड स्टिकर मंगाए थे। सो बेसिकली मतलब नेल आर्ट वगैरह करने के लिए यूज़ में आते हैं। सो ये मैंने मंगाए थे 94 रुपीज़ के। एंड अभी आपको पता चलेगा कि मैंने क्या मंगाया था और क्या ही मुझे मिला। सो जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। सो बाय द वे पिक्चर में आपको मेंशन कर दूंगी कि किस तरीके से जो स्टिकर है वो लग रहे थे एंड कैसे मुझे रिसीव हुए। सो आप देख सकते हैं मुझे बिल्कुल टोटली डिफरेंट जो प्रोडक्ट है वो रिसीव हुआ है। मुझे इस तरीके के नेल आर्ट टेप रिसीव हुए हैं, जबकि मैंने जो स्टिकर थे वो मंगाए थे नेल टिप स्टिकर। सो ये एक्सपीरियंस शॉप्सी के साथ मेरा बहुत ही ज़्यादा बेकार वाला रहा। वो तो अच्छा है मैंने कम अमाउंट का जो प्रोडक्ट है वो मंगाया, इसलिए मुझे ज़्यादा रिग्रेट नहीं हुआ। कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।